अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, PK24JOBS की तरफ से मैं हूँ 𝘺cie अब्बास। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा, अगर आप लोग अपने नेम के रिंग टून बनाना चाहते हैं तो आप लोगों ने इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक मेरे चैनल PK24JOBS को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, प्रेस कीजिए बेल आइकन को। इससे फ़ायदा ये होगा कि डेली बेसिस पर जो भी वीडियो अपलोड होगी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगा। तो दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। अगर आप लोग अपने नेम के रिंग टून बनाना चाहते हैं तो आप लोगों ने अपने मोबाइल में मुतलका ब्राउज़र ओपन करना है और उसमें सर्च करना है नेम रिंग टून मेकर। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ आ गया है, तो मैं यहाँ पर प्रेस कर देता हूँ। जो ही आप लोग ये प्रेस करेंगे तो आपके सामने जो टॉप पर वेबसाइट आ रही है आप लोगों ने उसके ऊपर क्लिक करनी है। जो ही आप लोग उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है क्रिएट योर नेम रिंग टून। तो आप लोगों ने इसके ऊपर क्लिक करनी है। जो ही आप लोग इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोगों ने सबसे पहले अपना नेम लिखना है। यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाने के लिए कुछ भी टाइप कर देता हूँ। मिसाल के तौर पर 𝘺cie अब्बास में यहाँ पर कर देता हूँ। उसके बाद नीचे यहाँ पर आप लोगों ने चूज टेक्स्ट में से यह आप लोगों ने सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आप लोग सिलेक्ट करना चाहते हैं। मैं यहाँ पर प्लीज पिक अप द कार लेने देता हूँ। उसके बाद तीसरा नंबर पर है सिलेक्ट बैकग्राउंड म्यूजिक। तो ये भी आप लोगों ने जो भी आप लोग म्यूजिक लगाना चाहते हैं बैकग्राउंड यहाँ पर आप लोगों ने सिलेक्ट कर देना है। तो मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद नीचे लिखा हुआ है मेक रिंग टून। तो आप लोगों ने इसके ऊपर क्लिक करनी है। जो ही आप लोग इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो भी नेम आप लोगों ने वहां पर टाइप किया था उस नेम के रिंग टून बनकर यहाँ पर आ गई। मैं आप लोगों को प्ले करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं जो भी मैंने नेम लिखा था उस नेम के रिंग टून बन गई है। उसके बाद आप लोगों ने करना क्या है, नीचे जो लिखा हुआ डाउनलोड MP3 तो इसके ऊपर आप लोगों ने क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करके आप लोगों ने अपने नेम की जो रिंग टून है आप लोगों ने उसे डाउनलोड कर लेना है। तो इस तरह दोस्तों आप लोग अपने नेम के रिंग टून बना सकते हैं बगैर किसी ऐप को डाउनलोड किए। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आज की ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।